हेलो गाइस, सैमसंग वॉशिंग मशीन फ्रंट लोडिंग, इसमें मोटर साउंड का प्रॉब्लम है। इसमें आज हम लोग मोटर चेंज करेंगे। ये मोटर ख़राब है, इसका मैग्नेट पूरा ख़राब हो गया है। काय रे काय आमच्या एकच फोन काय रे अशी लागली बोले तो पकड़ने चला वो ये मोटर और एलजी की मोटर सेम होती है। इसमें भी स्लॉट सेंसर दिया हुआ है। स्लॉट सेंसर मोटर है ये है न्यू मोटर। नई मोटर हम लगाएंगे। बोल रहे वो भी डालने का भैया